जंगल में धूप चमक रही थी। मीको बंदर लंबे पेट से झूल रहा था। यूस केले खाना और फनी फेसेस बनाना बहुत पसंद था। अचानक उसने नीचे कुछ हिलता हुआ देखा। वो बोबो था, एक बड़ा भूरा भालू। बोबो एक खुशी का गाना गुनगुना रहा था। वो स्वादिष्ट बेरीज ढूंढ रहा था खाने के लिए। मीको ने पेट से बोबो को आवाज दी। हेलो, वो चिल्लाया। बोबो ने हैरानी से ऊपर देखा। उसने पहले कभी बंदर नहीं देखा था। हाय देयर, बोबो ने जवाब दिया। व्हाट्स योर नेम? मीको डाली से नीचे झूला। मैं मीको, उसने कहा। चलो खेलते हैं। बोबो एक नया दोस्त बनाने से खुश था। उसने मीको को मुस्कुरा कर देखा और हाँ में सर हिलाया। चलो हाइड एंड सीक खेलते हैं, उसने सुझाव दिया। मीको ने अपनी आंखें बंद कर ली और गिनती शुरू कर दी। बोबो एक छुपने की जगह ढूंढने के लिए चला गया। जंगल उनका खेल का मैदान था। मीको ने उंगलियों से झांक कर देखा। रेडी और नॉट, हियर आई कम, वो चिल्लाया। वो एक बेल से दूसरी बेल तक झूलता हुआ बोबो को ढूंढ रहा था। उसने उसे एक झरने के पीछे छुपा हुआ पाया। बोबो ने मीको पर पानी छिड़क दिया। मीको खिलखिलाकर हंसा और पानी वापस छिड़क दिया। वो पूरी दोपहर खेलते रहे, अपनी भूख भी भूल गए। मीको ने बोबो को बेलन पर झूलना सिखाया। बोबो ने मीको को नाडी में मछली पकाना सिखाया। जैसे ही सूरज डूबने लगा, उन्होंने एक अजीब सी आवाज सुनी। रिबिट रिबिट। ये आवाज नदी में एक कमल के पट्टे से आ रही थी। एक छोटा हरा मेंढक वहां बैठा था, उन्हें बड़ी जिज्ञासा भरी आंखों से देख रहा था। हेलो, मीको ने कहा। व्हाट्स योर नेम? मेंढक उछलकर करीब आया। मैन की उसने तड़तड़ किया। काया मैन भी खेल सकता हन? मीको और बोबो एक और दोस्त पाकर खुश हुए। ऑफ कोर्स, बोबो ने कहा। किकी उनके खेल में शामिल हो गया। वो छोटा था, लेकिन वो बहुत ऊंचा उछल सकता था। मीको और बोबो उसके उछलने से प्रभावित हुए। मुझे भूख लगी है, मीको ने कहा। उसका पेट गुड़ा रहा था। चलो कुछ खाना ढूंढते हैं। बोबो और किकी को भी भूख लग रही थी। उन्होंने साथ मिलकर फल ढूंढने का फैसला किया। मीको ने अपनी तेज आंखों से पके आम और रस भरे बेरीज देखे। बोबो ने अपनी ताकत से ऊंची दलियों पर लगे फल तोड़ लिए। किकी आगे उछलता हुआ मीठी खुशबू सूंघता रहा। उन्होंने बांटने के लिए फल का एक बड़ा ढेर जमा किया। वो हंसते और कहानियां सुनाते हुए खाना खाते रहे। जंगल उनकी खुशी भारी बटों से गूंज रहा था। जैसे ही चांद निकला, घर जाने का समय हो गया। मीको, बोबो और किकी ने अलविदा कहा। अगले दिन फिर मिलने का वादा किया। उन्होंने साथ में खेलकर बहुत मजा किया था। मीको अपने पेट पर वापस झूलता हुआ अपने नए दोस्तों के बारे में सोच रहा था। बोबो अपनी गुफा की तरफ चलता हुआ एक खुशी का गाना गुनगुना रहा था। किकी अपने कमल के पट्टे पर वापस उछलता हुआ अपने नए दोस्तों के लिए आभारी महसूस कर रहा था। उन्होंने सीखा था कि दोस्ती हंसने, एक दूसरे की मदद करने और एडवेंचर्स शेयर करने के बारे में है, और वो जानते थे कि उनकी दोस्ती हमेशा रहेगी।